प्यासे कौवे की कहानी एक मशहूर अफसाना है जो वसाइल और मसाइल के हल के बारे में सबक सिखाती है। ये इस तरह जाता है। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक कौवा खेत के ऊपर उड़ रहा था कि अचानक उसे बहुत प्यास लगी। इसने बहुत तलाश किया लेकिन पीने को पानी ना मिला। जैसे ही कौवा हार मानने ही वाला था कि उसे नीचे ज़मीन पर पानी का एक घड़ा नजर आया। कौवा उड़कर घड़े के पास गया और अंदर देखा। पानी इतना कम था कि कौवा अपनी चोंच तक नहीं पहुंच सकता था। कौवा प्यासा और पुरज़्म था, इसलिए इसने एक मंसूबा सोचा। इसने ज़मीन से छोटे छोटे कंकर उठाए और एक एक करके घड़े में डाले। हर कंकरी के साथ पानी की सतह थोड़ी ज़्यादा बढ़ गई। आखिर कौवे के पीने के लिए पानी काफ़ी ज़्यादा था। कौवा अपने वसाइल से मुतमईन और शुक्रगुजार था। उसने अपने दिमाग को अपने मसले को हल करने और अपनी प्यास बुझाने के लिए इस्तेमाल किया था। कहानी का